नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर धर्मेंद्र कुमार दिव्या हेमियो केयर चैनल के माध्यम से हेम्योपैथी के एक महत्वपूर्ण औषधि ड्रोसेरा के कुछ प्रधान लक्षण के बारे में आप लोग को बताने जा रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ड्रोसेरा कुकुर खांसी अर्थात जिसको हुपिंग कफ कहते हैं या आम भाषा में उसको हम कुत्ते की खांसी कहते हैं। इसमें जो खांसी होता है वह खांसी ठीक जिस प्रकार आप कुत्ते की भौंकने की आवाज़ आती है, सीटी बजता है, उसी प्रकार जब आप खांसते हैं तो खांसने के क्रम में सीटी बजने जैसी भो भो शब्द जो है उससे निकलता है और खांसते खांसते व्यक्ति जो है वह बहुत बेचैन हो जाता है और जब वह बिस्तर पर लेटने के लिए जैसे ही लेटता है वैसे ही खांसी की दौरा जो है वह शुरू हो जाती है। इतनी खांसी होती है कि वह खांसते खांसते अपने आप को जो है वह कलेजा को, सीने को दबाता है और इसमें लगता है कि उसके गले में कुछ फंसा हुआ है और उसको निकालने के लिए वह बार बार प्रयास करता है, बार बार खांसता है। उसकी गले में सुरसुराहट जैसी अनुभव होती है और गले में जैसा कि कुछ फंस जाता है, उस तरह की उनमें अनुभव होता है। ये खांसी तब तक होते रहता है जब तक कि उसको कह नहीं हो जाए। अर्थात इसमें ड्रोसेरा के जो रोगी होते हैं उनमें खांसते खांसते वह वोमिटिंग तक कर देता है, जो इस दवा की प्रधान लक्षण है। दोस्तों, हुपिंग कफ के लिए, कुकुर खांसी के लिए ड्रोसेरा एक अमृत जैसा औषधि है। क्योंकि यह औषधि की तुलना में कोई भी दूसरा दवा नहीं है, इसलिए यह दवा कुकुर खांसी के लिए खासकर कुकुर खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी और अमृत के समान यह दवा है। इसके बाद जो व्यक्ति वक्ता होते हैं, जो व्याख्याता होते हैं या जो गायकर होते हैं, जिनको अक्सर ये देखा जाता है कि वह गाते गाते या बोलते बोलते उनकी आवाज़ें बैठ जाते हैं या उनकी आवाज़ें फट जाते हैं या वह जो भी कुछ बोलते हैं वह स्पष्ट नहीं निकलता है। तो इस प्रकार की भी शिकायत अगर होता है तो उसमें ड्रोसेरा बहुत ही उपयोगी है। इसके साथ ही दोस्तों, जिन रोगियों में टीबी का इतिहास मिलता हो, जिनके पूर्वजों में जैसे माता पिता, दादा, नाना नानी यानी किसी भी पूर्वजों में अगर उनको टीबी का पेशेंट पाए जाते हैं तो वैसे व्यक्ति के लिए यह दवा और भी ज़्यादा कारगर होता है। यहाँ तक कि इस दवा का प्रयोग ट्यूबरकुलोसिस अर्थात टीबी के रोगियों के लिए भी यह बहुत ही फायदे करते हैं। इसके अलावा अगर कोई भी बीमारी जो बीसीजी यानी बीसीजी के टीका के बाद जो रोग उत्पन्न हुआ है उसमें ड्रोसेरा बहुत उपयोगी है। तो दोस्तों, इस दवा को 30 पावर की औषधि को 2 से 3 बूंद 1 सप्ताह तक लेनी है और 1 सप्ताह लेने के बाद इस दवा को रोक देना है और 2 सप्ताह तक इससे का रिजल्ट का इंतजार करना है और 2 सप्ताह में आपको शायद ही इस दवा की फिर रिपीटेशन करने की आवश्यकता होती है और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है दोस्तों। चूँकि मैं खुद अपने क्लिनिक में अपने रोगियों पर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ और इसकी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, ड्रोसेरा 30
पोटेंसी की दाल। तो उम्मीद है कि यह वीडियो आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर करें। तो तब तक के लिए धन्यवाद। फिर अगले वीडियो में आप लोगों से मिलेंगे।